एक गाय और उसका नन्हा बछड़ा रोज सुबह मकई के खेत में काम करते हैं। वे दोनों मिलकर बीज बोते हैं और प्यार से पानी डालते हैं। कुछ हफ्तों में खेत में हरे भरे मकई उग आते हैं। गाय और बछड़ा बहुत खुश होते हैं। तभी एक पागल बंदर पेड़ से कूदता है। वह खेत में घुसकर एक एक पौधा तोड़ता है, उखाड़ता है। गाय और बछड़ा डरकर किनारे खड़े हो जाते हैं। पूरा खेत तबाह हो जाता है। बछड़ा रोने लगता है। तभी गांव का एक बुजुर्ग बैल आता है। वह बंदर को पकड़कर दूर भगा देता है। फिर वह गाय बछड़े को एक नया खेत देता है। इस बार पूरा गांव मिलकर मकई उगाता है। बछड़ा मुस्कुराता है।